हेलो माय डियर पीपल, मैं प्रियंका पाठक आज आपके लिए लेकर के आई हूँ फ्रॉम मनन बिल्टेक एक बहुत ही शानदार सी बिल्डिंग। एक बहुत ही शानदार सी बिल्डिंग के अंदर बना हुआ ब्यूटीफुल सा 3 BHK फ्लैट जो कि पूरे 85 गज में बना हुआ है। नवादा मेट्रो स्टेशन से सिर्फ और सिर्फ 100 मीटर की दूरी पर है और ये आपके सपनों का घर हो सकता है। पार्किंग, लिफ्ट फैसिलिटी सारी आपके लिए अवेलेबल है। बहुत ही लाविशली आपके लिए बनाया गया है। जल्दी से जल्दी फटाफट से आपके स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर कॉल कीजिए, जल्दी से जल्दी विजिट करिए और इस प्यारे से घर का अपना बना लीजिए।